सो हेलो गाइस, जय श्री राम सभी को। आज ऑफिस की मेरी छुट्टी थी, तो आज पूरे दिन मैंने लेटे लेटे आराम किया है। और फिलहाल आज मेरे घर में वॉशिंग मशीन भी खराब हो गई थी, तो फटाफट से मैंने कॉल किया सर्विस सेंटर और आ गई अंकल वॉशिंग मशीन को ठीक करने के लिए। और अंकल ने जल्दी से वॉशिंग मशीन ठीक कर दी। और उसके बाद दोपहर में आज मोहित भाई वापस जा रहे हैं नोएडा, जिनको छोड़ने के लिए बस स्टैंड तक मैं जा रहा हूँ अपनी हायाबूसा लेके। और उसके बाद शाम को मैं आ गया रंगेश्वर महादेव जी के मंदिर में दर्शन करने के लिए। और यहाँ हमेशा मिलते हैं हमें पिंकू भाई से भी हाय हेलो करने के बाद मैं वापस से आ गया अपने घर पर। थोड़ा थक गया था तो इसीलिए थोड़ा आराम किया, और अब आराम करने के बाद मैं लग जाता हूँ अपनी वीडियो एडिटिंग पे। फिलहाल इस मिनी ब्लॉग को कर देता हूँ मैं पे एंड। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय एंड जय श्री राम।